था। तो इससे डबल फायदा, एक किसान को भी फायदा होगा और एक फायदा होगा किसे, गरीबी लोगों को जो दूध मिल सके, उन्हें न्यूट्रिशंस मिल सके। बचपन से कुछ खाया नहीं, बुढ़ापा में बीमार पड़ेगा, एक के बाद निपट जाएगा। आज अगर आप बढ़िया नस्ल का कुत्ता पालिएगा ना तो होम डिलीवरी दे देगा, लेकिन बढ़िया नस्ल की गाय नहीं मिलेगी। और भाषण देने के लिए गाय हमारी माता है। क्या कर रहा है तुम लोग? अभी HF गाय खरीदने जाएगी इंडिया में बहुत महंगी पड़ेगी। रीजन क्या है? डेनमार्क की राजधानी है कोपेनहेगन। यहाँ की एक गाय है, उसका नाम है होल्स्टीन गाय।